वृंदा आयुर्वेद में आपका स्वागत है। पुराना नजला, पुराना जुखाम, ज़्यादा छींक आना, क्या करें? देखिए, आपने देखा होगा कि आपके घर में एक काली मिर्च होती है। आप स्टीमर में एक दाना काली मिर्च डालिए और उसकी स्टीम लीजिए। दिन में 1 या 2 बार ऐसा कर सकते हैं। जब आप इसको लगातार 30 दिन कर लेंगे तो पुराने से पुराना नज़ला, जुखाम और छींक आना वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। नमस्कार।